जो गेन्स हमने किए थे कॉमन बेस एम्पलीफायर के लिए वो सारे गेम्स अब हमें करने हैं कॉमन एमिटर एम्पलीफायर के लिए। तो हेडिंग डाल लेते हैं वेरियस गेन्स इन कॉमन एमिटर एम्पलीफायर। वेरियस गेन्स इन कॉमन एमिटर एम्पलीफायर। डीसी करंट गेन और इस बार लिखते हैं इसे बीटा से, बीटा डीसी। पहले अल्फा से लिखा था, जितने भी गेन है हमारे कॉमन बेस में वो अल्फा से, जितने भी गेन है वो कॉमन एमिटर में बीटा से। तो करंट गेन का मतलब आपका क्या होगा, आउटपुट करंट अपॉन इनपुट करंट। कौन सा, वीसी कांस्टेंट रखते हुए। तो बीटा डीसी इक्वल्स कितना बना आपका, आउटपुट करंट यहां कौन सी है, आईसी, इनपुट करंट कौन सी है, आईबी, और वीसी क्या है, कांस्टेंट बना हुआ है। अब बीटा और अल्फा का रिलेशन भी निकाल कर लाएंगे यहां। कैसे, आईसी, आईबी कितना है, ध्यान दीजिए कि आई इक्वल्स होता है आई बी प्लस आई सी। तो आई बी को सब्स्टिट्यूट करेंगे हम, आई ई माइनस आई सी माइनस आई बी को सब्स्टिट्यूट करेंगे आई ई माइनस आई सी, आई ई माइनस आई सी। ओके, ऊपर नीचे डिवाइड कर दूं, आई ई से डिवाइड कर दे। देखिए आई सी बाय आई ई, 1 माइनस आई सी बाय आई ई। जरा देखना तो सही, आई सी बाय आई क्या निकाला था, अल्फा डीसी निकाला था आपने। ये हुआ आपका अल्फा डीसी अपॉन 1 माइनस अल्फा डीसी। ये रिलेशन आ गया, किस किस का रिलेशन आ गया आपका, बीटा डीसी इक्वल्स अल्फा डीसी डिवाइडेड बाय 1 माइनस अल्फा डीसी। कीजिए, नेक्स्ट है क्या, डीसी करंट गेन, एसी करंट गेन। इसको हम लिखेंगे बीटा एसी। बीटा एसी में सिंपल सी बात है, यहां पर क्या लिखा जाएगा, चेंज इन आउटपुट करंट टू द चेंज इन इनपुट करंट। चेंज इन आउटपुट करंट टू द चेंज इन इनपुट करंट, और बीटा एसी इक्वल्स डेल्टा आईसी बाय डेल्टा आईबी। करेक्ट। उसके बाद फिर सब कुछ आप ऐसी कैसी करते चले जाओ, तो अल्टीमेटली आपके पास क्या आ जाने वाला है बताइए, अल्टीमेटली आपके पास बन जाने वाला है बीटा एसी इज इक्वल्स टू अल्फा एसी डिवाइडेड बाय 1 माइनस अल्फा एसी। ये रिलेशन आ जाने वाला है आपका बीटा के साथ, क्योंकि यहां सिर्फ क्या जुड़ते चले जाएंगे इसमें, डेल्टा आईसी, डेल्टा आईई, डेल्टा आईसी, डेल्टा आईसी, डेल्टा आई, और ये अल्फा आईसी बन जाएगा। ये जल्दी से नेक्स्ट आना हमारा क्या, डीसी वोल्टेज गेन। डीसी वोल्टेज गेन इसे हम लिखेंगे एवी डीसी। ठीक है, अब ये क्या बनेगा आपका, आउटपुट वोल्टेज अपॉन इनपुट वोल्टेज। आउटपुट वोल्टेज कैसे लिखोगे, आउटपुट करंट इंटू आउटपुट रेजिस्टेंस, आईसी बाई आई सी इंटू आर नॉट। और इनपुट वोल्टेज कैसे लिखेंगे आप, आई बी इंटू आर इनपुट। अब जरा ध्यान से देखिए, ये क्या है आपका, आईसी बाई आई बी क्या है, बीटा डीसी, और ये क्या है बोलिए, रेजिस्टेंस गेन। तो
डीसी वोल्टेज गेन इक्वल्स बीटा डीसी इंटू रेजिस्टेंस गेन कीजिए। फिर इसके बाद करेंगे एसी वोल्टेज गेन। इसके बाद क्या बना आपका एसी वोल्टेज गेन। और एसी वोल्टेज गेन कैसे लिखेंगे आप बोलिए? चेंज इन आउटपुट वोल्टेज टू द चेंज इन इनपुट वोल्टेज। चेंज इन आउटपुट वोल्टेज को कैसे लिखा जाएगा बताइए? चेंज इन आउटपुट करंट इनटू आउटपुट रेजिस्टेंस चेंज इन इनपुट करंट मल्टीप्लाइड बाय इनपुट रेजिस्टेंस। और ये क्या है बताइए? ये है आपका बीटा एसी इंटू व्हाट रेजिस्टेंस गेन। इसके बाद में 2 लाइन यहां और छोड़ दीजिएगा क्योंकि अगले वाले स्टेप को करने के बाद फिर वापस यहीं आएंगे हम। एक इसका नया पैरामीटर होता है ट्रांस कंडक्टेंस, जिसे हम लिखते हैं जीएम। ट्रांस कंडक्टेंस जीएम क्या है? जीएम है आपका चेंज इन आउटपुट करंट टू द चेंज इन इनपुट वोल्टेज। आउटपुट करंट क्या है? चेंज इन आउटपुट करंट डेल्टा आईसी। चेंज इन इनपुट करंट क्या लिखोगे आप? चेंज इन इनपुट करंट इनटू इनपुट रेजिस्टेंस। चेंज इन इनपुट वोल्टेज का मतलब चेंज इन इनपुट करंट इनटू चेंज इन इनटू इनपुट रेजिस्टेंस। जरा देखना तो सही, आईसी अपॉन आईबी कितना है? डेल्टा आईसी अपॉन डेल्टा आईबी क्या है? बीटा एसी इंटू 1/RI। ये क्या बना आपका? जीएम। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो यहां से बीटा एसी निकल कर आता है आपका जीएम इंटू RI इनपुट रेजिस्टेंस। अब इसको हम ऊपर उठाकर रख देते हैं, ऊपर उठाकर रख देते हैं बीटा एसी की वैल्यू। बीटा एसी की वैल्यू क्या रखते हैं हम? जीएम इंटू RI। तो ये हुआ जीएम इंटू RI और रेजिस्टेंस गेन क्या था? R आउटपुट अपॉन R इनपुट। यहां से R इनपुट कैंसिल हो जाएगा तो अब आपका एसी वोल्टेज गेन क्या बन गया? जीएम इंटू R आउटपुट। ठीक है, कीजिए। इसके बाद में फिर वही जो पीछे फाइंड करे थे वही फिर से क्या फाइंड करा था इसके बाद में? डीसी पावर गेन। डीसी पावर गेन का मतलब आउटपुट पावर अपॉन इनपुट पावर। और पावर का फॉर्मूला क्या होता है देखो, याद करो, I²R होता है ना पावर का फॉर्मूला। VI भी होता है, I²R भी होता है। तो आउटपुट करंट आपकी IC है, इनपुट करंट IB RI। देखिए जरा क्या बना ये? IC अपॉन IB क्या बनता है? बीटा DC। बीटा DC स्क्वायर। और ये क्या बना आपका? रेजिस्टेंस गेन। कीजिए से। एसी पावर गेन। एसी पावर गेन में सिंपली क्या करेंगे आप देखो, यहीं से डिस्कस कर लें। चेंज इन आउटपुट पावर टू द चेंज इन इनपुट पावर डेल्टा आईसी डेल्टा आईबी। तो फिर ये क्या बन जाएगा? बीटा एसी स्क्वायर होगा। तो एसी पावर गेन आपका बन जाएगा बीटा एसी स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस गेन। और कहीं भी अगर बीटा की रिक्वायरमेंट पड़ती है ट्रांस कंडक्टेंस जीएम की फॉर्म में, तो वहीं के वहीं आप बीटा को रिप्लेस कर सकते हैं। कैसे रिप्लेस कर सकते हैं? बीटा को जीएम इंटू RI रिप्लेस कर सकते हैं कहीं भी किसी न्यूमेरिकल में अगर रिक्वायरमेंट पड़ती है तो।